वेलकम बैक टू द वोग वैनिटी। तो हमारे पास फेशियल्स का फिर से एक नया स्टॉक आ चुका है FYC एंड कैनपेगी का। इस पे बहुत ही ज़्यादा हैवी डिस्काउंट्स दे रहे हैं हम। लेट मी शो यू। तो देखिए FYC में हमारे पास बहुत सारे वेरिएंट्स आ जाते हैं, जैसे ये है डी टैन, सन प्रोटेक्शन, रेड वाइन, वाइट लोटस, ग्रीन कॉफ़ी, लस्टर गोल्ड, प्योर वाइट, विटामिन C वाला एंड हाइड्रा बूस्ट। एंड नेक्स्ट है हमारे पास कैनपेगी का, इसमें है ग्लास ग्लो स्किन, ये कोरियन वाला है। नेक्स्ट है ब्राइडल ब्राइट, हाइड्रा शाइन, आइवरी वाइट, प्योर ब्राइट, ये सारे कोरियन ग्लास स्किन वाले फेशियल्स हैं। इनमें काफ़ी ज़्यादा हैवी डिस्काउंट्स देखने को मिलेगा। तो ये थी हमारी FYC एंड कैनपेगी के फेशियल्स की रेंज। इसके अलावा भी आपको बहुत सारे फेशियल्स देखने को मिलेंगे यहाँ पे। अपार्ट फ्रॉम दैट यू विल गेट टू हियर सो मेनी ऑफर्स एंड लॉट्स ऑफ गिफ्ट्स। प्लीज़ डू विजिट एटलीस्ट वन टाइम। हमारा स्टोर सेक्टर 7 द्वारका में रामफल चौक के पास है। एक बार ज़रूर आइए। यहाँ पर आपको सिर्फ स्किन का ही नहीं, मेकअप, हेयर, नेल्स, स्किन केयर, सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी अंडर वन रूफ। थैंक यू।